राम राम सत श्री अकाल। एक 1.5 साल की रेडी को फर्स्ट टाइम मिल्किंग तक ले जाने में किसान का कितना समय खर्च मेहनत लगती है, इसी एक्सपेरिमेंट का आज अपना 42वां दिन है। और बात करा खर्चे की, खर्चा भाई 100 रुपये मान कर चलना भाई। 100 रुपये तो बाद किस तरह मानना समझ में नहीं आ रही। 110 मानना, कितना मानना भाई, 110 मानो भाई, क्योंकि तूड़ी पड़ने लग गई है और तूड़ी के साथ जो है भाई चून जरूर लग गया। तो भाई खर्चा 110 मान के चलो। तो भाई और मेहनत और मालिश मुलिश थोड़ी घाट हो रही है आजकल, 1-2 दिन। तो अंत तक वीडियो देखने वाले सारे भाई